बात नहीं है, मतलब हमको देखो, हमको टॉयलेट है बहुत जो, ठीक है, उसके बाथरूम में लेकिन हमको कहाँ से मतलब बाथरूम को नहीं आता, तुम कैसे ढूंढ लेते भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं ये गुलाबो जरा इतर गिरा दो। क्या बात है सर, क्या बात है सर। भाई ते कोएस्ट आया ना? नहीं, पहली बार आया हूँ, हमको बाथरूम जाना है, हमको बाथरूम जाना है, ठीक है। साले तू उसको सांस तो लेने दे। हमारा दिमाग खराब है। पंछी बनूं उड़ती फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूँ दुनिया के चमन में। जोर लगाकर, चाल लगाकर। Once more, once more. हाँ राकेश बोल, सुनाई दे रहा है? भाई ते कोएस्ट आया ना? भाई हमको बाथरूम जाना है, हमको फट आ रहा है बार बार। मेरा पेट खराब हो गया भाई। नहीं मतलब ऐसा सीन है ना, हमको अभी सुबह से फट हो रहा है भाई, ऐसा नहीं कि अभी हो रहा है। ठीक है। Hey y'all, come look at this. दीदी वाह दीदी, दीदी वाह दीदी, दीदी दीदी। क्या बात है सर, क्या बात है सर। हे बाबा, एक और झकास चीज दिखाओ क्या? क्यों नहीं? अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या। एक्सक्यूज मी गाइस, एक्सट्रीमली सॉरी फॉर डिस्टर्बिंग। हम बोले एक क्वेश्चन है मेरा, हम बोले कि आप कभी भूकंप महसूस किए हो? नहीं किए हो? लो आप कर लो तो फिर। हरामी हो। No silent prayer for the faint party. Sorry. Life is
तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। I just want to lie my life alive. हेलो। हाँ भाई बोल। अरे भाई बोल मत, वो जो आंटी थी ना, जो सविता आंटी, उसका लड़की के साथ तो मेरा चक्कर चल रहा है। अच्छा। और उसका घर में हम खाने गए थे कल, इनवाइट था। मतलब क्या खिला दिया नहीं पता हमको। 2 दिन से पेट खराब है मेरा। प्यारी समझ गई। 2 दिन से पेट खराब है मेरा। अभी क्या हो रहा है, मतलब होते जा रहा है। मजा आया। तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया। हाँ भाई, कैसी लगी? आगे स्वाद। सारी सारी रात टांग उठा के ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। बाबा, एक और झकास चीज दिखाओ क्या? क्यों नहीं? तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया।